कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने किस वर्ड को सेलेक्ट किया है एज वर्ड ऑफ द ईयर 2025? तो ये वर्ड है पैरा सोशल, जिसका मतलब होता है वन वे इमोशनल रिलेशनशिप किसी पब्लिक फिगर के साथ। इसका मतलब होता है पैरा सोशल। इसके जो ओरिजिनल कॉइनर्स हैं वो है 1956 में ये टर्म कॉइन किया गया था डोनाल्ड हॉटन और रिचर्ड वॉल द्वारा। क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2026 में इंडिया की क्या रैंक रही है? इंडिया की रैंक रही है 23rd। ये रैंक 2025 में 10th थी, जो कि अब गिर के 23rd हो गई है क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स में। और इंडिया का स्कोर जो है वो है 61.31। हॉर्नबिल फेस्टिवल 2025 के लिए किस कंट्री को सिलेक्ट किया गया है पार्टनर कंट्री? तो हॉर्नबिल फेस्टिवल 2025 के लिए जो पार्टनर कंट्री होगी वो है यूनाइटेड किंगडम। एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस 2.0 का कवरेज पीरियड कितना रहेगा? तो इसका कवरेज पीरियड रहेगा 2025 से 2029 तक। नेशनल एक्शन प्लान ऑन एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस 2.0 लॉन्च किया गया है 18 नवंबर 2025 को यूनियन हेल्थ मिनिस्टर जेपी नड्डा जी द्वारा। युवा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फॉर ऑल किस मिशन के अंतर्गत लॉन्च किया गया है? तो ये लॉन्च किया गया है इंडिया एआई मिशन के अंदर। इसको लॉन्च किया गया है 18 नवंबर 2025 को मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी द्वारा। कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री द्वारा क्वालिटी रत्न अवार्ड 2025 से किसको सम्मानित किया गया है? तो वीनू श्रीनिवासन जी हैं, जो कि टीवीएस मोटर कंपनी के चेयरमैन एमेरिटस हैं। इनको सम्मानित किया गया है क्वालिटी रत्न अवार्ड 2025 से। बांग्लादेश की एक्स प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना जी को किन क्राइम्स के लिए कन्विक्ट किया गया है? तो वो उनको कन्विक्ट किया गया है क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी के लिए ड्यूरिंग 2024 स्टूडेंट लेड प्रोटेस्ट इन बांग्लादेश। इंटरनेशनल मेंस डे 2025 की थीम क्या है? इंटरनेशनल मेंस डे 2025 की थीम है सेलिब्रेटिंग मैन एंड बॉयज, और हर वर्ष इसको ऑब्जर्व किया जाता है 19 नवंबर को, इंटरनेशनल मेंस डे 2025। ग्लोबल बिग कैट समिट 2025 का आयोजन कौन से देश में किया जाएगा? तो ये होस्ट किया जाएगा इंडिया द्वारा। इंडिया जो है होस्ट करेगा ग्लोबल बिग कैट समिट नई दिल्ली में साल 2026 में। नवंबर 2025 में गूगल का लेटेस्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मॉडल का क्या नाम है, जिसको अब तक का सबसे फास्टेस्ट माना जा रहा है? तो गूगल ने लॉन्च किया है जेमिनाई 3, जो कि सबसे एडवांस एआई मॉडल अभी तक का माना जा रहा है। इसको लॉन्च किया गया है 18 नवंबर 2025 को। किस इवेंट में इंडिया को री इलेक्ट किया गया है कोडेक्स एग्जीक्यूटिव कमिटी फॉर एशिया के लिए? तो 48th कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन को आयोजित किया गया था, जहां पे इंडिया को यूनानिमसली इलेक्ट किया गया है साल 2027 तक के लिए। कहां पे? कोडेक्स एग्जीक्यूटिव कमिटी एशिया के लिए।